दोस्तों बोट ने अपनी एक नई स्मार्ट वॉच लॉन्च की है जिसका नाम है बोट अल्टीमा रीगल। और आज के इस वीडियो के अंदर मैं इसी स्मार्ट वॉच के बारे में बात करने वाला हूं, तो प्लीज इस वीडियो को आप शुरू से लेकर अंत तक पूरा जरूर देखना। सबसे पहले आपको बता दूं कि इस स्मार्ट वॉच की कीमत है 2599 रुपए। तो आइए आज की इस वीडियो के अंदर अब इस स्मार्ट वॉच के बारे में थोड़ी डिटेल में जानकारी हासिल करते हैं। तो इस स्मार्ट वॉच के अंदर 410 बाई 502 पिक्सल रेजोल्यूशन के साथ 2.01 इंच का एमोलेड डिस्प्ले दिया गया है। यह डिस्प्ले ऑलवेज ऑन फंक्शन के साथ में आता है। इसका पीक ब्राइटनेस लेवल 1000 निट्स का है। यह स्मार्ट वॉच 100 से ज्यादा वॉच फेस के साथ में आता है। कंपनी इस स्मार्ट वॉच के अंदर बिल्ट इन डायल पैड, माइक्रोफोन, स्पीकर और सेव कॉन्टेक्ट फीचर के साथ ब्लूटूथ कॉलिंग भी ऑफर कर रही है। इस स्मार्ट वॉच के अंदर डेडिकेटेड DND मोड भी दिया गया है, यानी कि डू नॉट डिस्टर्ब मोड। वहीं इस स्मार्ट वॉच के अंदर IP68 की रेटिंग दी गई है। और अगर बिल्ड क्वालिटी की बात करूं तो इसकी बॉडी मेटल की है और फंक्शनल रोटेटिंग क्राउन भी इसके अंदर दिया गया है। इस स्मार्ट वॉच के अंदर आपको हेल्थ और फिटनेस के लिए भी कई सारे फीचर दिए गए हैं, जिसमें हार्ट रेट और SpO2 सेंसर के साथ स्ट्रेस और स्लीप मॉनिटरिंग सिस्टम भी दिया गया है। हेल्थ रीडिंग को क्रेस्ट ऐप में आप देख पाएंगे। इसमें 100 से ज्यादा स्पोर्ट्स मोड भी दिए गए हैं। इन सभी के साथ ही कंपनी की इस नई स्मार्ट वॉच के अंदर इमरजेंसी SOS फीचर भी दिया गया है। इस स्मार्ट वॉच के अंदर दी गई बैटरी काफी पावरफुल है। कंपनी का कहना है कि एक बार चार्ज करने पर यह स्मार्ट वॉच 7 दिन तक चल सकती है। वहीं ऑलवेज ऑन डिस्प्ले और ब्लूटूथ कॉलिंग के साथ ये स्मार्ट वॉच करीब 5 दिन तक तो आराम से चल जाएगी। इस स्मार्ट वॉच के अंदर ऑफर किए जाने वाले एडिशनल फीचर्स की बात करूं तो इसमें आपको कैमरा, म्यूजिक कंट्रोल, अलार्म और वेदर अपडेट भी देखने को मिलेगा। ओवरऑल देखा जाए तो इस बजट में ये स्मार्ट वॉच ठीक ठाक है। अगर आपका बजट है इतना तो डेफिनेटली आप इसे खरीद सकते हैं।